seat, but that part is not complete due to certain connectivity problem. So in this part, let's again start this nucleic acid so that we will continue from the main part. We don't discuss about its historical background. What are the scientists they associate with that? We don't go for that discussion. So let me directly go to the nucleic acid. Okay, nucleic acid कहाँ के कहो सुन? Simply nucleic acid रो ना दिया गला केन। Nucleic असल आमर nucleus रो। Nucleic असल आमर nucleus रो। Because nucleus केन अच्छे nucleus that is present inside the cell. Nucleus is present in the cell. Okay, जदि गुटे cell देखो सुन। Suppose this is one cell. Inside the cell, there is presence of nucleus, and a nucleus with our kana present ache, there is presence of chromosome. Okay, suppose this is the chromosome, and chromosome re kana present ache, our DNA present ache. Okay, chromosome re kana present ache, DNA present ache, and a nucleus re how kana present ache, nucleus re our RNA be present ache. Okay, so even cell with re nucleus hela, and a nucleus with re our kana hela chromosome hela. एंड क्रोमोसोम भीतर आमर कण हैला डीएनए हैला एंड डीएनए एंड आरएनए हैला यस डीएनए हैला आमर क्रोमोसोम रे एंड आरएनए रहला आमर न्यूक्लियोप्लाज्म रे एंड दिस आरएनए मे कम टू दिस साइटोप्लाज्म आल्सो सो इवन डीएनए अछि एंड आरएनए अछि दीज आर व्हाट दीज आर द न्यूक्लिक एसिड दीज आर द न्यूक्लिक एसिड ओके एंड एज वी नो दैट डीएनए DNA means that is deoxyribonucleic acid. Deoxyribonucleic acid. DNA ro mane hala deoxyribonucleic acid. And RNA ro mane hala kana ribonucleic acid. Okay. So nucleic acid is actually found where? Nucleic acid is actually found in the nucleus. Okay, this is found as well as this is formed inside the nucleus. Nucleic acid that is found and formed inside nucleus. Inside nucleus. So that it is a kamalikari. This is nucleic acid. Nucleic acid is not a diagala kendakari. For the first time, good scientist, Taka now Frederick Meister. Just I have to just tell them. फ्रेडरिक मेस्टर कण कले जिते बेले आउल रे काम करूथले आउल रो पॉस सेल और डब्ल्यूबीसी सेल जिते बेले आउल रो डब्ल्यूबीसी सेल देखले से सेल रे एंता किछि सब्सटेंस प्रेजेंट अछे जेन सब्सटेंस टा कण होचे दैट सब्सटेंस इनहेरिट फ्रॉम वन जनरेशन टू अनदर से सब्सटेंस टा गुटे जनरेशन रो आ गुटे जनरेशन नि कण होचे इनहेरिट होचे और ट्रांसफर होचे ओके तो सेटा के कहू छ हम काम बोल कि जेनेटिक मटेरियल बोल कि कहू छ बट फ्रेडरिक मेस्टर कंफर्म नहीं थई सेटा काना ए एक्चुअली तार केमिकल प्रॉपर्टीज काना इन जन थई के फ्रेडरिक मेस्टर तापर आगुटे साइंटिस्ट असले ओल्डमैन एंड ओल्डमैन काने कहले जेसे फ्रेडरिक मेस्टर जन सब्सटेंस होइतले सेटा कैसे ना देइतले न्यूक्लिन बोलिकि काना ना देइतले न्यूक्लिन बोलिकि बट ही वाज नॉट कंफर्म अबाउट इट्स केमिकल प्रॉपर्टी एंड ओल्डमैन मैन असली एंड ऑल्डमैन कहले जैसे न्यूक्लिन आउच एसिडिक इन नेचर सो दैट इज नाउ कॉल्ड योर न्यूक्लिक एसिड सो दैट इज कॉल्ड योर न्यूक्लिक एसिड सो न्यूक्लिक एसिड इज अ सब्सटेंस व्हिच इज प्रेजेंट इन द न्यूक्लियस और दिस इज फॉर्म इन द न्यूक्लियस एंड बेसिकली दिस आर रिस्पांसिबल फॉर द हेरिडिटी दिस आर रिस्पांसिबल फॉर द ट्रांसमिशन ऑफ कैरेक्टर फ्रॉम वन जनरेशन टू अनदर जनरेशन And basically the DNA that is the genetic material, but in few cases the RNA is the genetic material. Okay, genetic material कहाँ के कहूँ चुं जे गुटे generation रो आगुटे generation निके transfer हो चुचे चता के कहूँ जामे काम वाली करी genetic material वाली करी कहूँ चुं ये DNA or in some cases RNA that transfer from one generation to another generation so that is called your genetic material वाली करी कहूँ चुं so nucleic acid is a acidic substance found in the nucleus that's why that is called nucleic acid so let's see the types of nucleic acid that I have discussed here the types of nucleic acid
न्यूक्लिक एसिड रा जतला टाइप देखु छु दुई भाग रे हम डिवाइड करू छु देन टा के कोई सेली नो दैट इज वन इज योर डीएनए एंड अनदर इज द आरएनए वन इज द डीएनए अनदर वन इज द आरएनए गुटे न्यूक्लिक एसिड ला डीएनए आउट न्यूक्लिक एसिड ला आरएनए आरएनए रो फुल फॉर्म डीएनए रो फुल फॉर्म ला डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड एंड आरएनए रो फुल फॉर्म ला राइबोन्यूक्लिक एसिड राइबोन्यूक्लिक एसिड ओके ताकर जे तले स्ट्रक्चर देखमा व्हाट इज द डिफरेंस वी कैन फाइंड देम बट जनरली वी शुड रिमेंबर डीएनए इज द जेनेटिक मटेरियल इन मोस्ट ऑफ द ऑर्गेनिज्म इट इज द जेनेटिक मटेरियल इन मोस्ट ऑफ द ऑर्गेनिज्म मोस्ट ऑफ द ऑर्गेनिज्म प्राय ऑर्गेनिज्म रे डीएनए इट कैरी द जेनेटिक इंफॉर्मेशन डीएनए कैरी द जीन जेनेटिक मटेरियल मींस व्हाट जेनेटिक मटेरियल मींस इट कैरी द जीन genetic material means it carry the gene it carry genes as it carry genes that's why this is called as genetic material and this will transfer from one generation to another generation so that this dna is also called as your hereditary material also called as what hereditary material okay so this is the genetic material in most of the organism but when we see the rna in few cases it may genetic material in few organisms like viruses kis type of virus jinda ke ala for example in case of your coronavirus re the genetic material that is the rna in case of your hiv virus that is human immunodeficiency virus hiv virus re be tar genetic material ache sada hoje rna okay so in very few cases the rna act as genetic material and in most of the organism the dna is the genetic material okay and when we see its genetic when we see their structure the dna that is made up of a sugar dna region sugar present is that sugar is called as deoxyribose sugar sada ho jamar kana deoxyribose sugar and rna region sugar this is sada ke ko jame ribose sugar okay and outer substance then I go so nitrogenous bases kichi nitrogenous compound nitrogen present thila kichi compound bhi dekhabar ke milse dna re जेंडा के को जो नाइट्रोजनस बेसेस इन शॉर्ट फॉर्म रे एनबी बोली के लिखु छु तो इनो इन केस ऑफ योर डीएनए केन नाइट्रोजनस बेस प्रेजेंट सी एडेनाइन प्रेजेंट सी गुआनाइन प्रेजेंट सी जिमा समस्त का स्ट्रक्चर साइटोसिन प्रेजेंट सी एंड अनदर वन दैट इज द थायमिन प्रेजेंट सी ओके एंड इनो जन हम नाइट्रोजनस बेस प्रेजेंट सी केनो इन केस ऑफ योर आरएनए यस मैं ए लिखे दो एंड जी लिखे दो सी लिखे दो साइटोसिन टी लिखे दो थायमिन यू नो ए थी सी एडेनाइन थी सी गुआनाइन थी सी साइटोसिन थी सी बट थायमिन इज एब्सेंट एंड थायमिन जगह हमर प्रेजेंट थी सी कना यूरासिल प्रेजेंट थी सी ओके दैट इज अनदर डिफरेंस जे इन केस ऑफ योर डीएनए देयर इज प्रेजेंस ऑफ थायमिन बट इन प्लेस ऑफ थायमिन देयर इज प्रेजेंस ऑफ यूरासिल इन केस ऑफ योर आरएनए आरएनए केस रे यूरासिल प्रेजेंट थी सी एंड हमार डीएनए केस रे थायमिन प्रेजेंट थी दैट इज द बिग डिफरेंस बिटवीन द स्ट्रक्चर ऑफ द डीएनए एंड स्ट्रक्चर ऑफ द आरएनए ओके सो एनीवे न्यूक्लिक एसिड सटा डीएनए हो कि आरएनए हो ओके न्यूक्लिक एसिड सटा डीएनए हो कि आरएनए हो सिंपली मिले के न्यूक्लिक एसिड ओके दैट मे बी डीएनए और आरएनए न्यूक्लिक एसिड के कहो छु काम बोले कि दिस आर द लॉन्ग पॉलीमर ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स दिस आर द लॉन्ग पॉलीमर ऑफ न्यूक्लियोटाइड न्यूक्लिक एसिड कहा के नेकरी बनी छे दैट मींस न्यूक्लिक एसिड कहा के नेकरी बनी छे द न्यूक्लिक एसिड दैट इज मेड अप ऑफ व्हाट दैट इज मेड अप ऑफ न्यूक्लियोटाइड्स व्हेन अ नंबर ऑफ न्यूक्लियोटाइड जॉइन व्हेन नंबर ऑफ न्यूक्लियोटाइड जॉइन they form a chain of nucleotides okay
when number of nucleotides join, they form a chain of nucleotide, and that chain of nucleotide is nothing but that is our nucleic acid. So देखिए कौन सा मैं काम लिख रही हूँ, nucleic acid. Okay. So जल्ला में कहना nucleic acid DNA हो कि RNA हो, कहाँ के नेगेटिव बने चाहे nucleotides वन को नेगेटिव बने चाहे. बहुत है nucleotide join है ले. Okay. Just हमें इतना कि जब ग्राफिकली रिप्रेजेंट करूँ चुका, suppose this is one nucleotide, then another nucleotide, another nucleotide, they will join, and so on. Okay, so this is one chain of nucleotide, and that chain of nucleotide is called as what? That is the nucleic acid. Okay, so DNA रे कैन टाइप रो nucleotide अच्छे, and RNA रे कैन टाइप रो nucleotide अच्छे. Types of nucleotide. Let me write the types of nucleotide. Types of nucleotide देखो. Types of nucleotide. Okay, केनो in RNA and in DNA. In DNA can type of nucleotide मने काना कहूँ चु. In DNA, DNA रे जन nucleotide अच्छे ताके को हम हमें काम वाले करे deoxyribonucleotide. Don't worry, we will go to that structure. In RNA, the nucleotide is called as simply ribonucleotide. RNA region nucleotide acche sathe ke kuja mai ribonucleotide, and DNA region nucleotide acche sathe ke kuja mai deoxyribonucleotide. Okay, so deoxyribonucleotide jodi dekho chu, okay, write down this deoxyribonucleotide dekhma, then we will come to the ribonucleotide means हमें देखा कंपोनेंट्स ऑफ द न्यूक्लियोटाइड, न्यूक्लियोटाइड रा कंपोनेंट्स कहाँ कहाँ के नेगेटिव बनी ची, सिंपली गुटे थे पलावन न्यूक्लियोटाइड्स रे पलावन से भीतर में डिफरेंस टा खाली बहुत है देनी जब किन जगह रे डिफरेंस हो चे. सो न्यूक्लियोटाइड कंपोनेंट्स ऑफ न्यूक्लियोटाइड components of nucleotides. Nucleotide ra jodi component dakuchu, basically it is having three component. Ketara component ache? Three components ache. Nucleotide ra tinta component. Kana kana se tinta component? One is the phosphoric acid. One is the phosphoric acid. Phosphoric acid kenta H3PO4. Phosphoric acid alamar tar formula that is H3PO4. And ita kya main represent korchu P double one O O H O H O H. H3 one two three. ठीक अच्छे P yes O 4 one two three four. So this is the phosphoric acid. Amar rala phosphoric acid. दुई नंबर कंपोनेंट हो जमर काना सुगर, दुई नंबर कंपोनेंट काना सुगर. ओके, एंड सुगर जन सुगर प्रेजेंट इज से सटा के कोजो में पेंटोस सुगर. क्या सुगर बलिगरी कोजो हूं, दिस इज द पेंटोस सुगर. ओके, पेंटोस सुगर कहा के कोसो जेंटा हो जमर 5 कार्बन सुगर. इटा है हमर काना, दिस इज द 5 कार्बन सुगर. 5 कार्बन सुगर. ओके, इधर हमर का ना 5 कार्बन सुगर और पेंटो पेंटर वसला पेंटो 5 कार्बन सुगर. बट डीएनए रे कैन पेंटो सुगर प्रेजेंट है सी, एंड आरएनए रे कैन पेंटो सुगर प्रेजेंट है सी. ओके, तो डिफरेंस इनो आसु छे फॉर द डीएनए. फॉर डीएनए डीएनए रे कैन सुगर पहला जो आरएनए लागे, सो दैट इजीियर है हमको. आरएनए रे कैन सुगर प्रेजेंट है सी, एंड डीएनए रे हमर कैन सुगर प्रेजेंट है सी. ओके, मैं लिख ली जे आरएनए रे राइबोज सुगर प्रेजेंट है सी. क्या सुगर थी सी? राइबोज सुगर. बट डीएनए रे हमर कैन सुगर प्रेजेंट है सी? डीऑक्सीराइबोज सुगर. ओके, सो
ডিঅক্সিরাইবোজ সুগার এন্ড রাইবোজ সুগার কা ডিফারেন্স আছে সিম্পলি গুটে জায়গায় খালি ডিফারেন্স আছে উই হ্যাভ টু রিমেম্বার যে রাইবোজ সুগার পেন্টোজ সুগার ঠিক আছে ফাইভ কার্বন সুগার সো দিস ইজ দ্য অক্সিজেন ওকে দেখো কার্বন নম্বর ওয়ান টু থ্রি ফোর এন্ড উপরে রহলো আমার ফাইভ সিএস টু ওএইচ এনে রহলো আমার সিএস টু ওএইচ ওকে এন্ড এক নম্বর থেকে আমার এইচ ওএইচ দিস ইজ এইচ ওএইচ দিস ইজ ওএইচ এইচ এনিওয়ে দিস ইজ রাইবোজ সুগার নট গ্লুকোজ সো দিস ইজ এইচ ওএইচ and this is your HCS2OH. Okay, तो कितने टा कार्बन है ला फाइव कार्बन. Okay, बढ़ करी फिर स्ट्रक्चर काटे दें. So let me make this here so that it will be clear to all of you. HOH, HOH, HOH. H C S 2 O H. Okay, let me write this. Carbon number 1, 2, 3, 4, and 5. Hello? It is our D, it is our ribose sugar. This is the ribose sugar. But I am going to tell you, in case of your deoxyribose sugar, deoxyribose sugar is the structure. This is H O H. This is H, H, this is H, OH, this is H, and CH2OH. Okay, this is 1, this is 2, this is 3, 4, 5. It will be 5 carbon sugar, but only difference can jagar achi. Only difference we have to remember this part. Okay, carbon number 2. ओके कार्बन नंबर 2 और 2 प्राइम बलिगिरी को 2 प्राइम दैट इज द कार्बन नंबर 2 सो लेट्स सी द 2 प्राइम कार्बन ऑफ दिस राइबोस सुगर एंड डीऑक्सीराइबोस सुगर दिस इज द डीऑक्सीराइबोस सुगर इन कार्बन नंबर 2 वन ऑक्सीजन इज डेफिशिएंट वन ऑक्सीजन इज डेफिशिएंट ओके वन ऑक्सीजन इज डेफिशिएंट माने गुटे ऑक्सीजन रो डेफिशिएंसी डीऑक्सी deficiency of oxygen at carbon number 2 as compared to the ribose sugar. Ribose sugar comparison re, 2 number carbon re, oxygen kom achi, se jagare hydroxyl group jagare ina achi hydrogen khali, to ita hala amar deoxyribose sugar. Etki khali difference achi ribose sugar and deoxyribose sugar ra bhitare. Okay, so carbon number 2 re, you know, OH achi, you know, H achi. That is only the difference. Baki sabu saman. Okay, and both are pentose sugar. And ई रिंग के कणा को ऐसी हमको मन रखवर पड़वा आगुरो पड़ी जो एटा फ्यूरानोज रिंग एटा के रिंग है फ्यूरानोज रिंग फाइव कार्बन रो रिंग सॉरी फाइव मेंबर रो रिंग जेंद्र गुडा ऑक्सीजन प्रेजेंट थीसी इस तक के क्वेश्चन में फ्यूरानोज रिंग सो वन ऑफ द एग्जांपल ऑफ द फ्यूरानोज रिंग दैट इज द पेंटोज सुगर और दैट इज योर राइबोज सुगर एंड डीऑक्सी राइबोज सुगर देन लेट्स सी द अनदर कंपोनेंट ऑफ द nucleotide that is your nitrogenous bases okay nitrogenous compound ke present acha dekho nitrogenous bases ke ame kana korchu dui ta kind ro nitrogenous base dekhbar ke milse one is the purine and another one that is the pyrimidine okay one is the purine another is the pyrimidine duita kind ro nitrogenous base dekhbar ke milse kana difference hoche purine hoche amar kana this is nine member double ring structure this is having nine member double ring structure ketra ring hoche duita ring present hoche double ring but jete bela ame pyrimidine dekhma pyrimidine hoche amar kana this is six member ida hoche amar kana six member
एंड इन रिंग जो देखमा सिंगल रिंग प्रेजेंट अच्छे सिंगल रिंग ओके सिक्स मेंबर सिंगल रिंग स्ट्रक्चर हो जमर पाइरिमिडिन एंड नाइन मेंबर डबल रिंग स्ट्रक्चर हो जमर प्यूरिन सो इट विल बी लाइक दिस जो देखमा द स्ट्रक्चर विल बी लाइक ओवरऑलली दिस विल बी लाइक दिस ओके सो कार्बन नंबर रो पोजीशन दे देला मे मेंबर मन को पोजीशन दे दूं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 नाइन मेंबर स्ट्रक्चर एंड नाइन मेंबर रे हमर नाइट्रोजन रो पोजीशन केन केन जगह रहती छी माने रखवार लागि नाइट्रोजन रो पोजीशन जदी देखमा नाइट्रोजन थिसी 1 नंबर पोजीशन रे 3 नंबर पोजीशन रे 7 नंबर पोजीशन रे 9 नंबर पोजीशन रे ओके केन केन पोजीशन रे हमर नाइट्रोजन प्रेजेंट थिसी डायरेक्टली 1 नंबर पोजीशन रे देन 3 नंबर पोजीशन रे 7 नंबर पोजीशन रे एंड 9 नंबर पोजीशन रे प्रेजेंट इज नाइट्रोजन मन रखबाल लागि दिस इज द ट्री देन व्हेन वी सी योर पाइरिमिडिन दिस इज 6 मेंबर सिंगल रिंग स्ट्रक्चर गुड सिंगल रिंग रहला एंड 6 मेंबर सो जदी नंबरिंग कला 1 2 3 4 5 6 6 मेंबर सिंगल रिंग स्ट्रक्चर यस ठीक अच्छे एंड व्हाट इज द पोजीशन ऑफ द नाइट्रोजन नाइट्रोजन इन प्रेजेंट इज हमर 1 नंबर पोजीशन एंड 3 नंबर पोजीशन ए जगह रे प्रेजेंट इज नाइट्रोजन ई जगह रे प्रेजेंट इज इन द रिंग रिंग रो 1 नंबर पोजीशन एंड 3 नंबर पोजीशन रे प्रेजेंट इज नाइट्रोजन ओके सो प्यूरिन जते बले देखु छु नाइट्रोजन स्पेस के में आउट पेज रे करू छ सो दैट इट विल बी इजीयर फॉर ऑल ऑफ यू आउ कण आसु छ प्यूरिन अंडर रे कण आसु छ पाइरिमिडिन का अंडर रे कण आसु छ देन वी विल कम टू दैट पार्ट लेट्स सी दैट Okay, write down this. This is the components of the nucleotide. Okay, nucleotide are three genes present ache phosphoric acid, sugar, and nitrogen base. ये तीन ही जीनेस जब तक join हुए सर्वों गुटे nucleotide का formation हुआ. Okay, and बहुत nucleotide join है लेकिन हमारे DNA किंवा RNA formation हो चुके. तो ये तीन टा कंपोनेंट अमर प्रेजेंट रहो चुके ना न्यूक्लियोटाइड रे डीएनए हो गया आरएनए हो ओके जिनसे भी तरह भी डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड हो गया राइबोन्यूक्लियोटाइड हो डीऑक्सीराइबोन्यूक्लियोटाइड रे डीऑक्सीराइबोस सुगर थी बा एंड राइबोन्यूक्लियोटाइड रे अमर थी बा राइबोस सुगर प्रेजेंट थी बा सत के खले डिफरेंस हाउ कैन डिफरेंस विल कम टू दैट पार्ट तो फॉस्फोरिक एसिड थी बा सुगर थी बा एंड नाइट्रोजनस बेस से जरा प्यूरिन थाई पर या फिर पाइरिमिडिन थे पर फिर प्यूरिन के तरह टाइप रहो चाहे पाइरिमिडिन के तरह टाइप रहो चाहे देन वी विल डिस्कस ओके सो इटा हो चाहे तीन टा कंपोनेंट तीन ही कंपोनेंट जॉइन है बे किंतु कुछ जॉइन है बे वी विल डिस्कस लेटर सो लेट्स कम टू द नाइट्रोजनस बेस ओके नाइट्रोजनस बेस जेते बेले देखु छु दुटा टाइप रे देखला गुटेला प्यूरिन आउट हैला हमर पाइरिमिडिन ओके डिस्कस करला दिस इज 9 मेंबर दिस इज 6 मेंबर ठीक अछे प्यूरिन अंडर रे हमर एग्जांपल कण कण आसु छे प्यूरिन अंडर रे हमर आसु छ ऑन एडेनाइन एंड गुआनाइन प्यूरिन अंडर रे आसु छ हमर कणा एडेनाइन एंड गुआनाइन एंड पाइरिमिडिन अंडर रे आसु छ हमर कणा दैट इज योर थायमिन एंड साइटोसिन ओके एंड अनदर वन दैट इज कम अंडर द पाइरिमिडिन दैट इज द यूरासिल आउट आसु छ हमर कणा यूरासिल आसु छ यूरासिल जेंटा के ओनली प्रेजेंट इन द ओनली इन आरएनए ओनली इन आरएनए एंड Thymine is the pyrimidin, which is only present in DNA. Only present in DNA. DNA re khali jen nitrogenous base pyrimidin jenta present thisi. So that is thymine. Mane ita absent thisi RNA. Re. This is absent in RNA. Thik achhe? And this is absent in DNA. Absent in DNA. ओके दैट इज द डिफरेंस ओके तो देखो एडेनाइन गुआनाइन इटा होचे दुईटा अमर काना प्यूरिन
नाइन मेंबर डबल रिंग स्ट्रक्चर रे मान करथि से डिस्कस करमा पूरा समस्त कर गुड गुड स्ट्रक्चर डिस्कशन करबार छै देन थायमिन साइटोसिन एंड यूरासिन इटा तीनटा होछन हमर काना पाइरिमिडिन अंडर रे आसुछन इमान कर सिंगल रिंग सिक्स मेंबर स्ट्रक्चर रहौछ ओके एंड व्हेन वी सी न्यूक्लियोटाइड न्यूक्लियोटाइड रे अमर तीनही कंपोनेंट मिसले इ तीनही कंपोनेंट न्यूक्लियोटाइड काहे के कहजो न्यूक्लियोटाइड इज द सब्सटेंस न्यूक्लियोटाइड रे अमर आसुचे काना काना न्यूक्लियोटाइड रे असला फास्फोरिक एसिड एनीवे फास्फोरिक एसिड बोलने शुगर लिखो शुगर प्लस योर नाइट्रोजनस बेस and another one that is your phosphoric acid phosphoric acid ke kaaj me last likh li tar bhi karan ase so ee tinita jete bola join hochan they will make one nucleotide okay any nitrogenous base re adenine thiba ya fir guanine thiba ya fir thymine thiba ya fir cytosine ya fir यूरासिन ये चार ये पांच ही भीतर जंडा हो गुटे प्रेजेंट हुआ ओके नाइट्रोजनस बस टोटल अलग हमारे पांच टा भीतर दुई टा प्यूरिन अंडर रेगले एंड तीन टा पाइरिमिडिन अंडर रेगले सो ये पांच टा भीतर हो जनसिटा हो गुटे नाइट्रोजनस बेस प्रेजेंट हुआ गुटे न्यूक्लियोटाइड रे एंड तार से क्या सुगर दैट मे बी राइबोस सुगर आरएनए केस रे एंड डीऑक्सीराइबोस सुगर इन केस ऑफ योर डीएनए केस रे ओके एंड फास्फोरिक एसिड सटा के कोजा में काम वाली करी दैट इज कॉल्ड योर न्यूक्लियोटाइड ओके सो लेट्स सी व्हेन वी सी द अनदर टर्म दैट इज योर न्यूक्लियोसाइट ऑफ द टर्म न्यूक्लियोसाइट ओके न्यूक्लियोसाइट कहा के को है से देखो न्यूक्लियोसाइट होचे न्यूक्लियोटाइड माइनस फास्फोरिक एसिड न्यूक्लियोटाइड माइनस फास्फोरिक एसिड माइनस फास्फोरिक एसिड न्यूक्लियोटाइड रु जदि फास्फोरिक एसिड के माइनस कर दोसो जेंटा रिजल्ट आसो छे सता के कोचो में काम लिखरी दैट इज द न्यूक्लियोसाइट ओके यू नो बहुत से ध्यान दिया आई एम टॉकिंग अबाउट द न्यूक्लियोसाइट नॉट द न्यूक्लियोटाइड साइट हियर देयर इज न्यूक्लियोसाइट नॉट न्यूक्लियोटाइड ओके तो न्यूक्लियोसाइट कहे के कहो छु जदी न्यूक्लियोटाइड रु गोटे फास्फोरिक एसिड के काटी दिया गला इफ दैट इज नॉट एसोसिएटेड विद द न्यूक्लियोटाइड बले सदा के कहो जमे काम करी दैट इज कॉल्ड योर न्यूक्लियोसाइट इरा लवर का ना न्यूक्लियोसाइट ओके सो इन काना थिबा तर माने दैट मींस इतर माने काना हला दिस इज ओनली हैविंग टू थिंग्स शुगर प्लस नाइट्रोजनस बेस शुगर प्लस नाइट्रोजनस बेस देखो जदि फास्फोरिक एसिड के हमें काटी दोसु जदि हमें फास्फोरिक एसिड के काटी दोसु फास्फोरिक एसिड के जदि काटी दिया गला सेटा रहला हमर काना दैट इज द न्यूक्लियोसाइट फास्फोरिक एसिड के काटी देला रहा काना शुगर आउ नाइट्रोजनस बेस रहला शुगर और नाइट्रोजनस बेस के हमें कहू जों का बोल के दैट इज कॉल्ड योर न्यूक्लियोसाइट बुझियला तो न्यूक्लियोसाइट हो जे हमर काना शुगर प्लस नाइट्रोजनस बेस सेटा के कहू जों का बोल के न्यूक्लियोसाइट ओके तो फर्स्ट देखो हमर गुटे शुगर संगे फास्फोरिक एसिड रो जॉइनिंग केंदा करे होछ हमर काना से देखो शुगर संगे सपोज इधर ला सुगर ओके सुगर रो इन जन हमर पांच नंबर कार्बन अछि इतर संगे एडिशन एसी फास्फेट ग्रुप रो एन एक नंबर कार्बन संगे जॉइन एसी हमर कणा नाइट्रोजनस बेस रो ओके रल्ली कहू छ मैकेनिज्म बतामी पांच नंबर रे जॉइनिंग हो छे के पांच नंबर रे जॉइनिंग हो छे इधर ला 1 इटाला 1 इटाला 2 इटाला 3 इटाला 4 इटाला 5 पांच नंबर रे जॉइनिंग एसिड फास्फोरिक एसिड पार्ट पी लिखली सेति लगी एंड एक
एक नंबर नंबर ज्वाइनिंग हो चुका ना नाइट्रोजनस बेस। जस्ट वेट ए मिनट, राइट डाउन दिस। एक नंबर रे हमर जॉइनिंग होचे कहा होचे कहा दैट इज द ओके सॉरी फॉर द डिस्टर्बेंस, लेट्स सी हियर। एक नंबर हमर जॉइनिंग होचे नाइट्रोजनस बेस एंड पांच नंबर जॉइनिंग होचे फास्फेट पार्ट, ठीक है फास्फोरिक एसिड पार्ट ता पांच नंबर जॉइनिंग होचे। तापर इटा हला हमर गुटे न्यूक्लियोटाइड, इटा हला हमर काना गुटे न्यूक्लियोटाइड। बट न्यूक्लियोसाइट कहे के कहमा, सपोज दिस इज द सुगर, सपोज दिस इज द सुगर, एक नंबर रे जॉइनिंग हेतबा नाइट्रोजनस बेस ओनली, बट द फास्फेट ग्रुप इज नॉट अटैच हियर। ओके मैं देखे पांच नंबर कार्बन दिली, सो हियर दिस इज कार्बन नंबर 1, 2, 3, 4 and 5, दिस इज व्हाट दिस इज कॉल्ड एज योर न्यूक्लियोसाइट, दिस इज कॉल्ड एज योर न्यूक्लियोसाइट। न्यूक्लियोसाइट रो हमें डिफरेंट नेमिंग दमा केन टाइप रो नाइट्रोजनस बेस लागी छे, सना जदी एडेनाइन लागी थबा सरा के कहसु एडिनोसाइन, जदि से न थायमिन लागितबा थायमिडाइन, जदि से न अमर लागितबा यूरासिल यूरिडिन। ओके सेंटर नेमिंग दे जो विल डिस्कस लेटर। सो फर्स्ट देखो गुटे सुगर संगे फास्फेट पार्ट के नकरि अटैच हो छे, देन वी विल कम टू द हाउ दिस नाइट्रोजनस बेस अटैच विद दैट। ओके सुगर संगे गुटे फास्फेट ग्रुप रो अटैचमेंट करो, हाउ दे अटैच लेट्स सी। Joining of sugar and phosphoric acid part. Joining of sugar and phosphoric acid. देखो मैं गोटे deoxyribose sugar नली, deoxyribose sugar, जब deoxyribose sugar नली this is the deoxyribose sugar quality function better than this. Okay in like jamar kana h o h h o h h o h h c h 2 o h theek ache tapre amar asla h 3 po 4 phosphoric acid part ta phosphoric acid p double one o o h o h o h okay so let's see here amar kana ma dekho yaha de ee dui jan kar bitre gote release hoba gote water molecule now they react the hydroxyl group of the fifth carbon this is the carbon number 5 this is 1 2 3 4 5 फॉस्फोरिक एसिड रो हाइड्रोक्सिल ग्रुप रो हाइड्रोजन गला एंड कार्बन नंबर 5 रो हाइड्रोक्सिल ग्रुप गला एंड दे विल रिलीज वन मॉलिक्यूल ऑफ वाटर। जदि वाटर मॉलिक्यूल रिलीज होचे
सर के क्या रिएक्शन को ऐसो कंडेंसेशन रिएक्शन सो इट हला हमर काना दिस इज द कंडेंसेशन रिएक्शन दिस इज द कंडेंसेशन रिएक्शन कहां जे बिकॉज़ वाटर रिलीज हियर जेतु वाटर रा रिलीज होउचे सो दैट इटा के कहू हम का रिएक्शन कंडेंसेशन रिएक्शन बोली कि कहू एंड कंडेंसेशन रिएक्शन हवर द्वारा यह दमर सना का फॉर्मेशन है गोटे बॉन्ड फॉर्मेशन हो लेट्स सी द नेक्स्ट स्ट्रक्चर ओके दिस इज एच दिस इज ओ एच दिस इज एच दिस इज ओ एच एच ओ एच एच सी एस टू देखो सी एस टू अच्छे ई ओटा यहाँ कनेक्ट जीवा कर संगे ई सी संगे सो दैट This is the O, blue color O condition. This is the O that is being connected with the phosphoric acid, but phosphate double bond O, OH, OH. And in other number, yaha de gote bond hela. This is the linkage. Okay, this linkage, this is the ester linkage. Okay, ita ki kocho ester linkage or ester bond wali kri kocho. So here, this ester bond having the phosphate here. That's why this is called as what? This is the phosphoester bond. इटा के कोज़ हमें काम वाली करी phosphoester bond or phosphoester linkage. Okay, so phosphoester linkage formation वाला कार्कार भीतर है in between the sugar and phosphoric acid, sugar and phosphoric acid. Okay, with the linkage formation a lot, that linkage is known as your phosphoester linkage. We have to remember this. What is the naming of that linkage or the bond? The bond formed between the sugar and phosphoric acid, that is the phosphoester linkage. Phosphoester linkage. Okay, so this is the link or this is the bond between the sugar and phosphate. This is the bond. And this bond is called as what phosphoester linkage. Okay, so during phosphoester linkage, kana hocha amar water ra removal hocha. Means kana hocha dehydration hocha. Water ra removal hocha. Here water kana kari gala. Gote water molecule remove kari gala. So that ida kya reaction ko? This is dehydration also. Water jodi remove hocha reaction re. This is the dehydration reaction. Jete bola dehydration reaction. Jete bola gote amar phosphoric acid join hocha kar sange. अमर डीऑक्सीराइबोस सुगर संगे पहले से नामर का ना बा से ना अमर डिहाइड्रेशन रिएक्शन हो चुके गुड़े वाटर रिमूव हो चुके ओके एंड सब बोले मन रखी तो सुगर रा फिफ्थ कार्बन ऑफ सुगर विल जॉइन विद द फास्फोरिक एसिड दैट विल जॉइन विद फास्फोरिक एसिड फॉस्फोरिक एसिड ड्रॉप फिफ्थ कार्बन रही हमर जॉइनिंग हवा कहार फिफ्थ कार्बन सॉरी फॉस्फोरिक एसिड रो जॉइनिंग हवा फिफ्थ कार्बन ऑफ द सुगर सेटा राइबोस सुगर हो के डीऑक्सी राइबोस सुगर ओके राइबोस सुगर हो के डीऑक्सी राइबोस सुगर हो इटा तो मैं काटी जाए ना दिस इज राइबोस सुगर इटा हमर का ना राइबोस सुगर यदि मुई ना ओटे खाली उड़े देते थे मींस ऑक्सीजन खाली डेफिशिएंट कर देते थे मतलब सारा इतना डीऑक्सीराइबोस सुगर एंड डीऑक्सीराइबोस सुगर भी हमर सेम सही जगह रे जॉइनिंग हवा हमर बाकी सब तो चेंजेस नहीं न किछि खाली ऑक्सीजन रो डेफिशिएंसी अलग दैट इज द डीऑक्सीराइबोस सुगर ओके तो इटा हो हमर काना दिस इज द प्रोसेस एंड बाय बाय व्हिच द देयर विल बी जॉइनिंग ऑफ द सुगर एंड द फास्फोरिक एसिड ओके न्यूक्लियोटाइड रे सुगर एंड फास्फोरिक एसिड रो जॉइनिंग हला तापर देखो नाइट्रोजनस बेस रो यहा दे हमर जॉइनिंग हबा यहा दे हमर जॉइनिंग हबा का नाइट्रोजनस बेस रो तो नाइट्रोजनस बेस रो जते बेले जॉइनिंग हो छे केन जागा रे जॉइनिंग हो छे यू हैव टू रिमेंबर एट द कार्बन नंबर 1 एट द कार्बन नंबर 1 देयर विल बी जॉइनिंग ऑफ नाइट्रोजनस बेस ओके एंड नाइट्रोजनस बेस दैट मे बी एडेनाइन और दैट मे बी गुआनाइन और दैट मे बी साइटोसिन और दैट मे बी यूरासिल और दैट मे बी थायमिन ओके जेंसिटा हो गुटे ओनली वन ओके एडेनाइन हो के गुआनाइन हो के साइटोसिन हो के यूरासिल हो के थायमिन हो जे हो गुटे जॉइन हवा एंड केनो जॉइन हवा एक नंबर कार्बन रे नाइट्रोजनस बेस रो जॉइनिंग है ओके एनदर थिंग्स यू हैव टू रिमेंबर
एड कार्बन वन प्राइम कार्बन ओके दैट जॉइन विथ नाइट्रोजनस बेस वन प्राइम कार्बन इज जॉइन विथ द नाइट्रोजनस बेस नाइट्रोजनस बेस संगे एक नंबर कार्बन टा जॉइन है ओके सो दिस इज द general things we have to remember always okay so let's see joining of nitrogenous base and the sugar joining of nitrogenous base and the sugar okay write down this joining of nitrogenous base and sugar okay nitrogenous base or sugar ra joining ganda kire hoche so nitrogenous base jehetu ame dekhi chun divide karuchun dui ta type re nitrogenous base ke one is the purine another is the pyrimidine one is the purine and another is the pyrimidine ओके सो हमें पहला जो प्यूरिन निके एंड सो प्यूरिन रे हमरा आसुचे एडेनाइन एंड गुआनाइन प्यूरिन अंडर हमें पढ़वा एडेनाइन एंड गुआनाइन एंड पाइरिमिडिन अंडर पढ़वा साइटोसिन थायमिन एंड यूरासिन इतना पढ़मा हमें पाइरिमिडिन अंदर में ओके एंड बेसिक डिफरेंस का मैं जानी सारे छु प्यूरिन एंड पाइरिमिडिन के भीतर बेसिक डिफरेंस जानी छु जस्ट खाली तक स्ट्रक्चर निकल जीवार अच्छे ठीक है जस्ट ठीक है हमको मन रखवर पड़वा स्ट्रक्चर के बट दैट इज नॉट सो मच इंपॉर्टेंट पूरा 100% मन नहीं रख ले भी जस्ट हमको जानवर अच्छे जनरली हमें जहां जानी छु दैट इज वेरी वेरी सफिशियंट इतके बिल तक जहां जानी छु नाइट्रोजनस बेस रो स्ट्रक्चर That is very very sufficient, but we should, if possible, then you can remember that. Okay, so देखो first देखो adenine रो joining पहला purine देखे तो purine रे adenine रो joining किन्ता हो रही है and first let me draw the structure of the adenine. First let's see the purine and under the purine let's discuss about the adenine. Okay. Adenine. This is the purine. This is the purine. जब तुमको क्वेश्चन असला describe any one kind of purine, then you can go for the adenine. And you have to first write that it is the purine nitrogenous base. And this is 9-membered double ring structure. This is having 9-membered double ring structure. Okay, this is the general things that we have. Talked earlier. Okay, then another things we have to remember. This is present in DNA and RNA. This is present in both DNA and RNA. In both DNA and RNA. This is present in both DNA and RNA. Yes. So, what is the structure? Let me draw the structure of this adenine. Okay, simply, हमको पहला ring double ring बने दबा रचे 9-member ring पहला बने दबा रचे. Yes. Okay, so first we have to Just give the numbering 1, 2, 3, 4, 5, 6, then 7, 8, 9. ठीक अच्छे 9-member. हम अट राइट ला 9-member. Yes. Double ring. Yes. ठीक अच्छे. Then हमें जिमा किन के एक नंबर, तीन नंबर, सात नंबर, नौ नंबर. Just we have to put the nitrogen here. Nitrogen here. Nitrogen. Here,
নাইট্রোজেন এন্ড হিয়ার নাইট্রোজেন ওকে ঠিক আছে এক নম্বর তিন নম্বর সাত নম্বর ন নম্বর ওয়ান থ্রি সেভেন নাইন পজিশনটা নাইট্রোজেন প্রেজেন্ট আছে দেন দেন জাস্ট ওয়েট ओके हमर न छ नंबर पोजीशन रे छ नंबर पोजीशन रे इन कण अछि कार्बन त अछि सेन हमर जॉइन हिचे NH2 सेन हमर कण जॉइनिंग हिचे NH2 NH2 छ नंबर रे कण जॉइनिंग हिचे छ नंबर रो कार्बन रे इ जगह रे त रिंग रे अछि कार्बन रिंग रे अछि कार्बन कार्बन संग अटैच हिचे हमर कण कार्बन संग अटैच हिचे NH2 ओके दैट इज योर अमाइन ग्रुप then here with this there is addition of your hydrogen then dekho double bond ame bond formation kar do here there will be one another bond here there will be another bond to balance dekhi kariye then this will be another bond okay yes and here also there will be requirement of one another bond okay so dekho balance maintain hoje bodhe balance I think okay thik ache okay so dekho eta hela kana this is the structure of the adenine this is the general structure of the adenine general structure of adenine okay सो दिस इज द स्ट्रक्चर अंकु ई जिनिस टाके मन रखबार पड़वा जे 6 नंबर रे NH2 लागे दिस इन केस ऑफ योर एडेनाइन एडेनाइन रे 6 नंबर रे गुटे एमाइन ग्रुप लागे दिस एट 6 प्राइम देयर इज एडिशन ऑफ एमाइन ग्रुप ओके सो एडेनाइन जतेबेले गोटे नाइट्रोजनस इज दैट इज द नाइट्रोजनस बेस जते बेले ई कार संगे बाइंड करबा सुगर संगे बाइंड करबा व्हेन एडेनाइन बाइंड विथ द सुगर सो लेट मी बाइंड दिस एडेनाइन विथ द सुगर ड्रॉ दिस डायग्राम ऑफ द एडेनाइन NH2 माइंड फिक्स्ड रखबार अछे 6 नंबर कार्बन रे हमर लागु छै कना NH2 6 नंबर कार्बन रे लागु छै हमर NH2 ओके सो सुगर संगे नाइट्रोजनस बेस एडेनाइन रो जॉइनिंग करबार अछि सुगर संगे नाइट्रोजनस बेस एडेनाइन रो मर जॉइनिंग करावर छै जस्ट रिमेंबर दैट हाउ दे जॉइंड ओके व्हाट इज द मैकेनिज्म और हाउ दिस प्रोसेस इज गोइंग ऑन एंड व्हाट काइंड ऑफ थिंग्स विल बी देयर एंड केन टाइप ऑफ बॉन्ड फॉर्मेशन होचे बिटवीन द सुगर एंड द नाइट्रोजनस बेस दैट वी हैव टू डिस्कस